हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेके आए एक नई वीडियो। इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने फ़ोन में कीपैड साउंड को कैसे ऑफ कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। तो वीडियो शुरू करते हैं गाइस। तो पहले जाएंगे पहले सेटिंग पर। हमने सेटिंग को ओपन किया गाइस। अब जैसे यहाँ साउंड वैसे वाइब इसको करेंगे ओपन। से हम यहाँ नीचे जाएंगे कीपैड साउंड, इसको हम कर देंगे ऑफ। तो आप देख सकते हैं हमारा ये हो चुका है ऑफ। और हमारी वीडियो यहीं तो होती समाप्त। नेक्स्ट वीडियो में और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू।